be starting with functions. It's a very important one. Now see here, if I tell you functions, if I tell you function in x is written as fx. So if I tell you fx is x square plus 2x minus 3. So this is said to be function in x. Same if I tell you f of t. So function in t means what? X will be replaced by t simple. So it will be t square plus 2t minus 3. That's it. The same way, but if I tell you f of 1 means x will be replaced by 1. So this will be 1 square plus 2 into 1 and minus 3. That means your answer is 1 plus 2 minus 3, or you can say 3 minus 3, and that comes to be 0. Simple. Now if I tell you here some bit of different type, if I tell you fx, function in x, is for example 3 sin x minus 2 cos 2x. It is trigonometric function now. Now I want f of, for example, pi by 2. Okay, so simple is x will be replaced by pi by 2, that is 3 sin x is pi by 2 minus again 2 cos x is pi by 2. So that means it is 3 sin pi by 2 minus 2 cos, 2 gets cancelled, it will be pi. 3 as it is, what is the value of sin pi by 2? Sin 90 is always 1. So this is 1, 2 into cos pi, that is cos 180, it is always minus 1. So shall I say 3 into 1 is 3, and here it is plus 2. So totally your answer will be 5. So this is nothing but a function. Okay. So if I take some important problems, some more problems, this was simple, but ek dhyan mein lena. X is x. X is replaced by t. So matlab x ke aap sirf aapko t likhna hai. That's it. X is replaced by 1. X ke aap aapko 1 likhna hai. That's it. So this is as one of the very simple problems on functions. Now if I extend this one, some important problems you can say here. Okay. Shall I rub this now? So this will be getting rubbed now. First I'll write down some questions of functions. Some important questions you can see here. First, if I just write over here, fx is, for example, x raised to 4 minus 2x plus 7. Question is find f of 0 plus f of 2. Second question, fx is 16 raised to x plus log x to the base 4. And your question is find f of 1 by 2 comma f of 1 by 4. Third question, so fx is ax plus 10 and this given as f of 1 is 15 and your question is find value of a. Fourth question is fx is ax square plus bx plus 3 and it is given f of 1 is 4, f of 2 is 11 and we need to find values of a comma b. Okay, ab dhyan se listen. So now, if I start with first one, very first one, see here, very first. Fx is given x raised to 4 minus 2x plus 7. That's it. Your question is find f of 0 plus f of 2. If I just write down here f of 0, so matlab x kya pe khali aapko 0 put up karna hai. But 0 raised to 4 will be 0 only. 2 into 0 obviously 0 aayega. Yahan pe plus 7. So your answer is 7 for this. Next is f of 2. If I put down f of 2, x is replaced by 2, so it will be 2 raised to 4. Again 2 into 2 and this is plus 7. Up 2 raised to 4, obviously 2 ko 4 times if I multiply it, it will be 16 minus 4 plus 7. So total answer will be 19. Okay. So this is beta f of 0 and f of 2. Now we want is f of 0 plus f of 2. Just we need to add it. F of 0 plus f of 2 matlab kitna hoga? 7 plus 19 and your answer is 26. That's it. Okay. Now
After this, if I tell this second one, second one a little bit, if I tell you here, it will be using properties of log in this one. Okay? So if I tell you just log this one, if this is over, f of 0 plus f of 2 we are getting as 26. Okay? F of 0 we got 7, f of 2 we got 19. Addition of these two is 9, 7 plus 19, that is 26. Okay? Now we will be starting with second one. What is this second one? Fx is, what is fx given? It is 16 raised to x plus log x to the base 4. Your question is find f of 1 by 2 as well as f of 1 by 4. So 1 by 1. If I tell you to get f of 1 by 2, what is your rule? X ke aap kya beta yahan par 1 by 2 hai. If I replace by 1 by 2, so 16 raised to 1 by 2 ho jayega. Plus this will be log of 1 by 2 to the base 4. Important. Now, 16 raised to 1 by 2 is what? Root of 16. This 1 by 2 will be written as 2 raised to minus 1. Base 4 is as it is. Root 16, obviously, root 16 we get 4. This minus, according to properties of log, exponential property, this minus comes over here. So, this will be minus of log of 2 to the base 4. So, this is, say it is exponential property. Further, we can say 4 minus, this will be log 2 upon log 4. So this is change of base property for log. Log 2 to the base 4 is log 2 upon log 4. Further this is 4 as it is minus log 2 as it is. Log of 4 can be written as 2 ka square. 4 is simply 2 square. Again this is 4 minus log 2 as it is. This again exponential property 2 comes over here. 2 log 2. Finally, this log 2 and log 2 gets cancelled. So what we get is 4 minus it is 1 by 2. Just we need to solve this taking LCM here. 2 4s it will be 8. 8 minus 1 upon 2. And finally your answer is 7 by 2. So this was f of 1 by 2. Your question was 16 raised to x plus log x to the base 4. And based on same, we have this also f of 1 by 4. If I tell you f of 1 by 4, but the same question same. Just what I need is, x will be replaced by 1 by 4. So this all x will be 1 by 4. It is easy as compared to this one. Okay. This is over. I'll be rubbing this now. Okay. Now we'll be switching over to f of 1 by 4. Okay. Same concept, same steps. In fact, it will be easy as compared to f of 1 by 2. Just say this. Your question is same. Now I need here f of 1 by 4. So this is 16 raised to 1 by 4 plus log. It will be 1 by 4 to the base 4. Now 16 raised to 1 by 4 is 4th root of 16. So directly we can say 2 for this. Now 1 by 4 shall I say, is it 4 raised to minus 1 and base 4 is as it is. Exponential property we get here. This minus comes over here. So this will be minus of log 4 to the base 4. Now, very simple. Log 4 to the base 4 is always 1. Or we say log a to the base a is always 1. 2 minus 1, your answer is 1. That's it. So this was easy as compared to your previous question. Okay. So now again, if I proceed now, little bit you can say some more questions on functions. Your third question, what I wrote. Third question is fx. It is given as ax plus 10. This is your question number 3. And it is given that f of 1 is 15 and you have to find value of a. Now f of 1 is given, but f of 1 aapko diya hua hai. So shall I say f of 1 in this case will be x is replaced by 1. So a into 1 aega and plus 10. This is okay. Question mein check karo, f of 1 is given as what? 15. So I can put down 15 for this. Yahan pe aa gaya 15. A into 1 is a or plus yahan par 10. So shall I say 15 minus 10 will be a then? 15 minus 10 kitna ho gaya 5. So value of A is 5. That's it. Khatam. Job done. Okay. Normally it comes on nearly 1 marks, not more than that. Okay. Same way, if I tell you question number 4. So what is question number 4 over there? Question is same, but constants are increased. Like they are A and B. Find A comma B, it is given. So question number 4, if I write here, fx. What is fx given? Ax square plus bx plus 3. And we are getting two values. F of 1 is given. F of 1 is said to be 4. F of 2 is 11. And you need to find the values of A and B. So again, if I put down 1, F of 1.
So obviously A into 1 ka square plus B into 1 and 3. 1 square is 1 only. So that means A plus B plus 3. And F of 1 is given to you, that is 4. So shall I say 4 minus 3 will be A plus B? And that is 1. I can say A plus B equal to 1. Let this be equation number 1. Again, see this question. It is given as F of 2 is given as 11. So if I tell you, if I put down 2 now, F of 2, X is replaced by 2. So A into 2 square plus B into 2 plus 3. So that means 2 square is 4. 4A plus 2B plus 3. And F of 2 is given, I can say 11 for that. So 11 minus 3 is 4A plus 2B. Or 11 minus 3 is 8 is 4A plus 2B. Okay. We can solve this a bit. We can say dividing by 2. We can reduce this by 2. So this will be 4, or simply if I write here, dividing by 2. Dividing by 2. So what I get? 4 equals to 2A plus B. Or the same can be written as, this we can say as 2A plus B equals to 2. So I'll be rubbing this previous question. After this I can write the same as 2A plus B equals to 4. So let this be equation number 2. Now these two equations will be solving simultaneously. We got this. Already we had A plus B equal to 1. Let this be equation number 1 over here. But I have to subtract it. Minus, minus, minus. B minus B gets cancelled. 2A minus A will be A. 4 minus 1 is 3. So we got value of A as 3. Okay. After getting A as 3, you can put down in any of the, you can say equation number 2 or equation number 1. Easy will be equation number 1. So what is equation number 1? A plus B is 1. Out of this, what is A now? 3. 3 plus B is 1. Or we say B is 1 minus 3. Or you say B equals to minus 2. And those are your answers now. Your question was find A comma B. So we got A as 3 and we got B as minus 2. Now this is again basic part. We'll be moving now. Some tough questions on functions. Okay, you can say some more complicated one, little bit some more trigonometric wala type and all like that. But, so till this again, it was all easy questions. B, after this, we'll be starting with, now we are done with 4 questions, right? I'm writing question number 5. I have question number 5 likh raha hu. Ab yahan pe question mein kya diya hai aapko? Fx has given. Fx diya hua hai. It is x square plus 2x plus 5. And question is, find x. Find x if aapko condition diya hai fx equals to f of 2x plus 1. This is your given condition. Ye aapko diya hua hai. Same question number 6 likh raha hu. Question number 6 is, ye aapko diya hai fx is x square plus 4. Again it is solve f of x plus 1 minus f of x minus 1 minus 12 equal to 0. Question number 7, it is f of t is given as 50 sine in bracket 100 pi t plus 0.4. Question is, prove that f of 1 by 50 plus t equals to f of t. One more question, I'll be writing it down. 8th one, fx is given. Fx is given as 1 upon 1 minus x. Or question pucha hai, find f of fx. Iska hi extension aur ek saath mein leta hun. Fx aapko fir se wahi hai, 1 upon 1 minus x hai. But question pucha hai, find f of, bracket mein f of fx. ये क्वेश्चंस अभी हम लोग करेंगे, ठीक है? अब थोड़ा सा टफनेस बढ़ेगा. क्वेश्चन नंबर फिफ्थ ना, फिफ्थ और सिक्स एक ही जैसे है. तो अगर फिफ्थ आप सॉल्व करोगे तो सिक्स सेम ही हो जाएगा. फिर थोड़ा सेवेंथ में ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस आ गया. और एट्थ और नाइन्थ एक जैसे, मतलब दे आर ऑल सेम. सो इफ आई टेल यू हियर क्वेश्चन नंबर फाइव, थोड़ा ध्यान से फाइव.
व्हाट इज एफ एक्स? एफ एक्स आपको दिया हुआ है एक्स स्क्वायर प्लस टू एक्स प्लस फाइव, ये आपको दिया एफ एक्स। क्वेश्चन इज क्या बोला है, फाइंड एक्स, एक्स आपको फाइंड आउट करना है एंड कंडीशन इज गिवन, बेटा एफ एक्स इक्वल टू आपको दिया हुआ है। तो एफ एक्स इक्वल टू वॉट, एफ ऑफ टू एक्स प्लस वन। तो सबसे पहले ना हम लोग एफ ऑफ टू एक्स प्लस वन फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। अब ध्यान से ऑब्जर्व करना जरा, ये x है सो वी हैव x ओवर हियर, x के जगह पे नाउ वी हैव 2x प्लस 1, तो सिर्फ x के लिए 2x प्लस 1 लिखो, सो दिस इज 2x प्लस 1 स्क्वायर, वापस 2 इंटू 2x प्लस 1 एंड इट इज 5। अब ये आपको सॉल्व करना है, तो इज इट लाइक a प्लस बी का स्क्वायर, a प्लस बी का स्क्वायर क्या था ए स्क्वायर, तो ये आपको मिलेगा ए स्क्वायर प्लस 2ab, तो 2ab इट विल बी 4x मिलेगा आपको, एंड बी का स्क्वायर तो आपको 1 मिलेगा। अगेन इफ आई टेल यू हियर 2 बेटा मल्टीप्लाई करना है आपको, तो 2 इंटू दिस इज इट 4x आपको, देन प्लस इज इट अगेन 2 एंड दिस विल बी 5। अब टोटल सॉल्व करोगे आपको मिलेगा 4x स्क्वायर प्लस इट विल बी 8x एंड प्लस इट विल बी 8, ये आपको आ गया f ऑफ 2x प्लस 1। अब क्वेश्चन रीड करो ध्यान से, फाइंड x, आपको x फाइंड आउट करना है, ये कंडीशन आपको दिया हुआ है। तो दिस इज इट इज गिवन, आपको क्या दिया है एफ एक्स इक्वल टू एफ ऑफ टू एक्स प्लस, दिस इज प्रोवाइडेड, क्वेश्चन में ही दिया है। एफ एक्स की जगह पे आएगा एक्स स्क्वायर प्लस टू एक्स प्लस फाइव आ गया, एफ ऑफ टू एक्स प्लस वन की जगह पे ये आ रहा है फोर एक्स स्क्वायर प्लस एट एक्स प्लस एट। अब आपको सॉल्व करना है, तो ऑब्वियसली इफ आई टेक दिस टू आर एच एस, ये जीरो लिख रहा हूं यहां पर, फोर एक्स स्क्वायर इज इट माइनस एक्स स्क्वायर, यहां पर आ गया, आगे एट एक्स है तो ऑब्वियसली माइनस टू एक्स आएगा, देन 8 है एंड इट विल बी माइनस 5, सो टोटल मिला के दिस इज 3x स्क्वायर हो गया, ये आ गया 6x एंड दिस इज व्हाट 3 इक्वल टू 0। अभी अभी आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन है एंड दिस यू नीड टू सॉल्व नाउ। अब ये दिस यूनिट मतलब 3 3 9 हो गया, तो अभी अपना 9 का फैक्टर्स, अब 9 का फैक्टर्स वी वांट 6 हियर, है ना, 3 3 9 हो गया एंड वी वांट हियर 6, 6 और 8 4x स्क्वायर, ठीक है 3x स्क्वायर, यस 3 3 9 हो गया ना, यस यस यस, ठीक है। नाउ शैल आई सी, और थोड़ा इजी करके वी कैन से इंस्टेड ऑफ दिस डिवाइडिंग बाय 3 करो तो थोड़ा इजी हो जाएगा शायद, डिवाइड बाय 3, सो डिवाइड बाय 3, इफ आई डिवाइड बाय 3 इट विल बी एक्स स्क्वायर, इट विल बी एक्स स्क्वायर प्लस 2x प्लस 1 बन जाएगा, ठीक है। नाउ बेटर फैक्टर्स मतलब मैं डायरेक्टली एक्स स्क्वायर प्लस 2x प्लस 1, शैल आई सी एक्स प्लस 1 का स्क्वायर ही आ गया बेटा, एक्सप्रेशन का स्क्वायर आएगा, एक्स स्क्वायर प्लस टू एक्सप्रेशन हो गया, टेकिंग स्क्वायर रूट, इसके बाद आफ्टर दिस स्टेप टेकिंग स्क्वायर रूट, इफ आई डू टेकिंग स्क्वायर रूट तो एक्स प्लस वन इक्वल टू आपको जीरो मिल जाएगा, तो एक्स कितना हो गया फिर माइनस वन, सो दिस इज हाउ वी फाइंड आउट वैल्यू ऑफ एक्स, ठीक है। अब सेम है ना, सेम सेम क्वेश्चन आप देखो, पहले थोड़ा ध्यान से एक बार चेक कर लो, आपको क्वेश्चन नंबर 6 भी ना इट इज सेम, सॉल्व का मतलब ही होता है फाइंड एक्स, अगर क्वेश्चन में आपको दिया है सॉल्व करना है या फाइंड एक्स करना है तो इट इज वन द सेम थिंग, ठीक है। इफ आई रब दिस नाउ, थोड़ा ध्यान से चेक कर लेना, ठीक है। आफ्टर दिस वन इफ आई टेल यू क्वेश्चन नंबर 6, तो 6 और 5 एक ही जैसे है। अब प्रॉपरली ध्यान से वापस हम लोग सॉल्व करेंगे, स्टार्ट करेंगे, ठीक है। व्हाट इज गिवन एफ एक्स, फिर से स्टार्टिंग हमेशा बेटा क्वेश्चन लिख देने का, एफ एक्स व्हाट इज एफ एक्स, एक्स स्क्वायर प्लस 4, ये अपना पहला काम हो गया। अभी क्वेश्चन में बोला है सॉल्व करना है, इट इज मेंशन एफ ऑफ एक्स प्लस वन माइनस एफ ऑफ एक्स माइनस वन माइनस 12 इक्वल टू जीरो, ये आपको दिया हुआ। सो नाउ फ्रॉम हियर सबसे पहले मैं फाइंड आउट कर रहा हूं एफ ऑफ एक्स प्लस वन, ध्यान से। अब एफ ऑफ एक्स प्लस वन इज व्हाट, इफ आई टेल यू हियर जस्ट पुट डाउन करो, एक्स के यहां पे एक्स प्लस वन का स्क्वायर बन गया प्लस 4 आ गया, ठीक है। अब ये आपको सिंपली सॉल्व करना है, सो इफ आई टेल यू टू सॉल्व दिस, एक्स प्लस वन का स्क्वायर मतलब एक्स स्क्वायर आ गया प्लस 2x आ गया प्लस 1, और 4 तो पहले से ही यहां पर, तो इट इज एक्स स्क्वायर प्लस 2x प्लस 5, ये आपको मिल रहा है एफ ऑफ एक्स प्लस 1, ये पहला काम हो गया। अब आप चेक करोगे फिर से आपका क्वेश्चन देखो, एफ ऑफ एक्स प्लस 1 है माइनस एफ ऑफ एक्स माइनस 1 है माइनस 12 इक्वल टू 0 दिया, तो एफ ऑफ एक्स प्लस 1 फाइंड आउट हो गया हमारा। अब ये फाइंड आउट करो सेकेंड वाला, तो सेकेंड व्हाट आई नीड नाउ, आपको फाइंड आउट करना है एफ ऑफ एक्स माइनस 1, इसका मतलब हो गया x माइनस 1 का स्क्वायर और प्लस 4। अब आप सॉल्व करोगे फिर से, सो दिस इज अगेन x स्क्वायर माइनस 2x प्लस 1 हो गया, प्लस 4 पहले से है तो x स्क्वायर माइनस 2x प्लस 5, तो ये आ गया आपको f ऑफ x माइनस 1, ये दो चीज आपने इंपॉर्टेंट फाइंड आउट किया है। फिर से क्वेश्चन पे चले जाओ, नाउ दिस इज योर क्वेश्चन, सी अब
आपको दिस कंडीशन इज गिवन, आपको दिया है. सो आई एम राइटिंग दैट अगेन. व्हाट इज गिवन? एफ ऑफ एक्स प्लस वन माइनस एफ ऑफ एक्स माइनस वन माइनस 12 इक्वल टू जीरो. दिस इज गिवन, ये आपको दिया है. अब आप सॉल्व कैसे कर रहे हो? एफ ऑफ एक्स प्लस वन विल बी रिप्लेस बाय दिस. ये आपने ऑलरेडी फाइंड आउट किया ना, तो यहां पे पुट अप कर रहा हूं मैं. एक्स स्क्वायर प्लस टू एक्स प्लस फाइव, दिस इज योर फर्स्ट टर्म. एफ ऑफ एक्स माइनस वन, दिस वन इज इट एक्स स्क्वायर माइनस टू एक्स प्लस फाइव, एंड आउटसाइड वी हैव माइनस 12. आई कैन जस्ट राइट डाउन दिस वन. सो दिस विल बी माइनस ऑफ 12 इक्वल टू जीरो. सो फर्स्ट इज एक्स स्क्वायर प्लस टू एक्स प्लस फाइव, ओपन दिस ब्रैकेट, माइनस एक्स स्क्वायर प्लस टू एक्स माइनस फाइव माइनस 12 इज जीरो. इज इट एक्स स्क्वायर? एक्स स्क्वायर गेट्स कैंसिल, 2x और 2x, ऑब्वियसली वी गेट 4x. ठीक है, द 5 माइनस 5 ऑल्सो गेट्स कैंसिल. वॉट आई गेट? ओनली माइनस 12 इक्वल टू जीरो. अब इसका मतलब हो गया 4x, शैल आई से 12 गोज टू दैट साइड, है ना. सो x बन गया, x इज 12 अपॉन 4, एंड शैल आई से वैल्यू ऑफ x इज वॉट? 3. तो 12 बाय 4 दैट इज 3, तो वैल्यू ऑफ x इक्वल टू 3 आ गया. ठीक है, सो ये पहला जो दो ना बेटा फिफ्थ एंड सिक्स क्वेश्चन थोड़ा एक जैसी हो गया. सॉल्व करो, फाइनल वैल्यू ऑफ एक्स करो, दोनों सेम ही था. सो वी आर डन दैट. ठीक है, अब वंस आई डू विद दिस, अब थोड़ा सा क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है. क्वेश्चन नंबर सेवेंथ में यू सी हियर वी हैव ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन. तो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है तो थोड़ा ट्रिग्नोमेट्री का बेसिक्स पार्ट, सो दैट विल बी नीडेड, वो थोड़ा ध्यान से करेंगे. ठीक है, नाउ इफ आई टेल यू टू जस्ट सी दिस वंस, एक बार देख के अगेन आई एम रबिंग दिस. सो नाउ इट विल बी क्वेश्चन नंबर सेवन. What is the question number 7? Now it is in terms of t. So we say function in t. F of t आपको क्या दिया है? 50 sine. Question is 100 pi t. Plus it is 0.4. So this is your question. ठीक है? अब question के बाद important part is what? ये f of t है. And you need to prove that pt. Prove that f of 1 by 50 plus t equal to f of t. तो f of t is this. I want f of 1 by 50 plus t. अब थोड़ा कंसेंट करना, ध्यान से जरा. नाउ दिस t वॉज ओवर हियर, t यहां पर है. तो अभी t के यहां पे कौन सा नंबर है? 1 by 50 plus t. तो सिर्फ ये t है ना, t के यहां पे आपने ये पुट अप करना, बस दैट्स इट. तो आपका क्वेश्चन 50 साइन 100 पाई, ये t था, t वॉज t. अब t के यहां पे ये नंबर है ना, सो अभी पुट इन, पूरा के पूरा इधर आएगा. सो t विल बी नाउ 1 by 50 plus t. और ये प्लस 0.4 बाहर है, खत्म. इतना ही आपको ध्यान रखना है. नाउ आफ्टर दिस, दिस इज 50 साइन. आई एम मल्टीप्लाइंग दिस ब्रैकेट इनसाइड, ये इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा. तो 100 पाई अपॉन 50 आएगा, प्लस 100 पाई टी आएगा, प्लस 0.4 आएगा. सो दिस मींस 50 साइन, इफ आई डिड टू डिवाइड इट, 0 कट हो गया, 5 टू 10 हो जाएगा. सो दिस इज 2 पाई प्लस 100 पाई टी प्लस 0.4. ठीक है, सो दिस इज बेटा एफ ऑफ, ये आपको मिल रहा है 1 बाय 50 प्लस टी. ध्यान से अब आफ्टर दिस ना, इसके बाद मैं थोड़ा बेसिक पार्ट पे आता हूं. ठीक है, थोड़ा फॉर्मूलास. इफ आई टेल यू वन इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, साइन 2 पाई प्लस थीटा. ठीक है, वी हैव फॉर्मूला फॉर साइन 2 पाई प्लस थीटा. साइन 2 पाई प्लस थीटा इज ऑलवेज साइन थीटा. So this how it comes, if I tell you here quadrant system, so normally we say it is 0 degree, this is pi by 2, that is 90, this is pi 180, 3 pi by 2, that is 270, and this is 2 pi, that is 360. So now we know that this is your quadrant number 1, in this all are positive, all trigonometric terms are positive. Then we have in the second quadrant, sine is positive. Then we have t, that is tan is positive, and then we have c, that is cos is positive. Okay, so how we remember this? First, I say this one, first quadrant, first, ye second, then we have third, and then we have fourth. Okay, what is way of remembering? It is add sugar to coffee. How we remember? Add sugar to coffee. First quadrant all are positive. Second mein sine. Obviously sine means cosec also positive.
tan is positive and cos as well as sec is positive. You will be remembering, add sugar to coffee, or second option is all students of Tamim sir's class. Getting? All students of Tamim sir's class. It's just way of remembering. It's a joke like that. No? But you have to remember it. So sine 2 pi plus theta is sine theta. So this means what, beta? Ye sine 2 pi plus, ye pura apna theta ban jayega. Ye pura apna theta ban gaya. What is sine 2 pi plus theta? Aapne kya likha hai? Sine theta. So ye ban gaya 50 sine 2 pi plus theta. So ye theta. So 100 pi t plus 0.4. So sine 2 pi plus theta is sine theta. अब आप चेक करना, ये अपना f of t है कि नहीं, अपना क्वेश्चन ही है कि नहीं, इज इट योर क्वेश्चन f of t, एंड दैट इज व्हाट वी प्रूव्ड. तो f of 1 by 50 plus t इक्वल टू बन गया f of t. दिस वाज f of t ना, ये क्वेश्चन है ना हमारा, क्वेश्चन वापस आया कि नहीं आपको, 50 sin 100 pi t plus 0.4, इज इट 50 sin 100 pi t plus 0.4, इज इट f of t ओनली. तो f of 1 by 50 plus t इक्वल टू मिल गया आपको f of t. सो दैट इज हाउ वी डू इट. ठीक है, अब सेम आप क्वेश्चन नंबर 8 और 9 करेंगे. ठीक है, थोड़ा सा क्वेश्चन नंबर 7 में इट वाज ट्रिग्नोमेट्रिक टर्म्स था, ये थोड़ा बेसिक पार्ट भी ध्यान से रख देना. सो बिकॉज ऑफ दिस, दिस इज ओवर नाउ. हां, अभी थोड़ा क्वेश्चन नंबर 8 स्टार्ट करेंगे. ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 8 और 9, बट इट इज अ स्ट्रेच ऑफ 8. 8 और 9 सेम है, तो थोड़ा प्रॉपरली 8 देखो और उसके आगे 9th भी, उसके आगे ही हम लोग को बढ़ना पड़ेगा. तो फॉर गेटिंग 9th ऑल्सो 8 क्वेश्चन करना ही पड़ेगा. ठीक है, so again I write properly. Question number 8, fx as usual. What is fx given? 1 upon 1 minus x diya hua hai. Theek hai, what I need to find out, find f of fx. Dhyan se, ye fx hai. Now my question is, find f of fx. Important, wapas wahi x hai, to idhar x likha hua hai, x is replaced by what? Fx. To yahan par bhi aapko x ke jagah pe fx, bas itna hi aapko dhyan dena hai. Theek hai, फिर से क्वेश्चन चेक करो. 1 अपॉन 1 माइनस, व्हाट इज एफएक्स नाउ? एफएक्स क्या दिया है आपको? इज इट अगेन सेम? सो एफएक्स विल बी रिप्लेस बाय 1 अपॉन 1 माइनस. ठीक है, अब ये आप सॉल्व करोगे 1 अपॉन, ध्यान से टेक एलसीएम, इधर चला जाएगा. तो इज इट 1 माइनस एक्स हो गया, आगे आएगा माइनस 1 डिवाइडेड बाय आएगा 1 माइनस एक्स. तो ये बोलोगे यहां पर टेक एलसीएम डिनोमिनेटर. आफ्टर दिस 1 माइनस 1 गेट्स कैंसिल. ठीक है, दिस वी कैन टेक टू न्यूमरेटर, ये ऊपर आ जाएगा. तो ये बच गया अपना 1 माइनस एक्स अपॉन, नीचे बेटा वी हैव माइनस एक्स. ठीक है, और भी थोड़ा इसको अगर सिंप्लीफाई करना है आपको, दिस माइनस एन बेटा डिनोमिनेटर में, इसको अगर आप ऊपर लोगे ना न्यूमरेटर में, दोनों का साइन चेंज कर दो. तो दिस विल बी, आई कैन से एक्स माइनस 1 अपॉन एक्स. देखना, ये माइनस एक्स को हम लोगों ने प्लस एक्स लिखा है, 1 इज माइनस 1, तो यहां का माइनस साइन चलो मान लो ऊपर गया. सो दिस इज व्हाट आई गॉट इज f of fx. तो ये क्वेश्चन नंबर 8 हो गया. क्वेश्चन नंबर 8 इज डन. फाइंड f of fx. सो f of fx, fx वी गॉट दिस वन, x माइनस 1 अपॉन x. ठीक है, नाउ व्हाट इज क्वेश्चन नंबर 9? क्वेश्चन नंबर 9 में fx इज सेम, क्वेश्चन पूछा है फाइंड f of fx. सो आई राइट इन दिस वन अगेन. fx आपको दिया हुआ है 1 अपॉन 1 माइनस x. क्वेश्चन पूछा गया है फाइंड f of fx. ठीक है, सेम इंपॉर्टेंट पार्ट, एक्स है, सो वी हैव एक्स हियर. अभी एक्स के यहां पे बेटा ये पूरा टर्म है, दिस होल टर्म, सो दिस विल बी रिप्लेसिंग. सो इट इज 1 अपॉन, इज इट 1 माइनस, इज इट द एफ ऑफ एफ एक्स. ये जो टर्म है ना एक्स, ये एक्स था, अभी यहां पर ये पूरा टर्म है, तो एक्स के यहां पे वो आपका पूरा टर्म आ गया. अब ध्यान से चेक करो, इफ योर क्वेश्चन इज दिस ना बेटा, आपको एफ ऑफ एफ एक्स तो लग ही रहा है भाई. इज इट एफ ऑफ एफ एक्स नीडेड ओवर हियर? ये आपको देखिए, फॉर टेल यू नंबर एज 1, कैन आई सब्स्टिट्यूट दिस इन दैट इक्वेशन? नाउ आपको क्वेश्चन था एफ एक्स, तो इफ इट इज, अगर ये आपको पूछा है ना, तो आपको एफ ऑफ एक्स करना ही पड़ेगा. एफ एक्स क्वेश्चन, अगर 3 एफ दिख रहा है आपको, तो 2 एफ का काम ये आपको वापस रिपीट करना ही पड़ेगा. ठीक है, तो दैट मीन्स क्वेश्चन नंबर 9th के लिए क्वेश्चन नंबर 8 आपको करना ही पड़ेगा. ठीक है, विदाउट दिस इट वॉन्ट बी पॉसिबल फॉर सॉल्विंग क्वेश्चन नंबर 9, है ना? तो वो उसका ही बोला ना आपको कनेक्शन. तो एफ ऑफ एफ एक्स ये मैं वहां पे पुट अप कर रहा हूं. सो 1 माइनस, इट विल बी एक्स माइनस 1 अपॉन एक्स. ठीक है, तो यू कैन सी फ्रॉम 1 वी गेट दिस. अब सॉल्व करो. अब सॉल्व मतलब वही, टेकिंग एलसीएम, एक्स इधर आ जाएगा, इट विल बी एक्स
ओपन दिस ब्रैकेट, तो माइनस एक्स आएगा और ये प्लस वन हो जाएगा अपॉन एक्स, तो एक्स माइनस एक्स कट हो गया। अब एक्स ऊपर जाएगा न्यूमेटर में, एक्स अपॉन वन एंड दैट इज बेटा एक्स। सो दिस इज अगेन इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो थोड़ा क्वेश्चन थोड़ा सा टफनेस जो स्टार्टिंग का था थोड़ा सा बढ़ गया यहाँ पे, थोड़ा कैलकुलेशन बढ़ गया बोलो, है ना, अंडरस्टैंडिंग थोड़ा अच्छे से करना है, एंड ट्रिग्नोमेट्री वाला पार्ट भी थोड़ा सा एक बेसिक पार्ट हम लोगों ने इसमें कर दिया, ठीक है। सो दिस वॉज ऑल अबाउट लाइक फंक्शन, क्वेश्चन नंबर 9 तक आ गए हम लोग, ठीक है। अब इसके बाद थोड़ा सा टाइप्स ऑफ फंक्शंस पे आता हूं, एक इवन ऑड टाइप है, थोड़ा इंपॉर्टेंट है। अब इवन ऑड टाइप जो फंक्शंस है ना, ये आपको आगे इंटीग्रेशन वगैरह में भी काम है, ठीक है। सो दिस विल बी नीडिंग, और फिर से ये थोड़ा ध्यान से, आई विल बी रबिंग दिस अगेन। आफ्टर दिस थोड़ा बेसिक कंसेप्ट ऑफ, यू कैन से हियर इवन एंड ऑड फंक्शन, आई एम राइटिंग हियर इवन फंक्शन, इवन फंक्शन, ठीक है। अब इवन फंक्शन का सिंपल डेफिनेशन, सिंपल, वी से f ऑफ माइनस x इज f x, दैट्स इट, f ऑफ माइनस x इज f x, ठीक है। नाउ एग्जांपल, एक f x दिया है, इट इज 3x स्क्वायर प्लस 2 cos x प्लस 2, बेटा ये f x आपको दिया है। योर क्वेश्चन इज वेरीफाई whether the given function is even or odd, or whether it is an even function. सिर्फ क्या करना है, x के लिए आपको माइनस x पुट अप करना है, तो ये 3 का 3 है, x के लिए माइनस एक्स पुटअप किया, वापस कॉस x के लिए माइनस एक्स पुटअप किया हूं, यहां पे 2 है, माइनस एक्स का स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर ही होता है ना, व्हाट इज कॉस माइनस एक्स, ऑब्वियसली कॉस x, ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूला, ठीक है, माइनस एक्स का स्क्वायर, एक्स स्क्वायर लिखा आपने, कॉस माइनस एक्स ऑलवेज कॉस थीटा, और 2 का हमारा क्वेश्चन 2 ही है। अब आप चेक करो, ये अपना क्वेश्चन ही था, तो एफ ऑफ माइनस एक्स इक्वल टू एफ एक्स ही आया ना, मतलब माइनस पुटअप करने के बाद भी कोई चेंजेस नहीं आया यहां पर। तो आपको जब f ऑफ माइनस एक्स इक्वल टू एफ एक्स मिलता है, वी से दैट द फंक्शन इज एन इवन फंक्शन, खत्म, इजी। अब सेम वे नेक्स्ट वाला पार्ट, वी से ऑड फंक्शन, ऑड फंक्शन, ठीक है। अब ऑड फंक्शन में सेम बेटा, योर f ऑफ माइनस एक्स विल बी माइनस ऑफ एफ एक्स, दिस इज योर डेफिनेशन ऑफ ऑड फंक्शन, सी द चेंजेस, सी द डिफरेंस, f ऑफ माइनस एक्स इक्वल टू, सेम आया ना, फंक्शन इवन होता है, सेम विथ नेगेटिव साइन द फंक्शन इज सेड टू बी एन ऑड फंक्शन। सिंपल एग्जांपल ले रहा हूं इसका भी, अगर एफ एक्स मैं लिख रहा हूं एक्स क्यूब प्लस 3 साइन एक्स माइनस 2 कॉस स्क्वायर एक्स, ध्यान से जरा, ठीक है। नाउ क्वेश्चन, प्रूव दैट इज एन ऑड फंक्शन या चेक विद इवन और ऑड, क्वेश्चन इज सेम, एफ ऑफ माइनस एक्स स्टार्टिंग सेम रहेगा, तो व्हाट आई डू इज माइनस एक्स का क्यूब आ जाएगा, अगेन साइन वी गेट हियर माइनस एक्स माइनस 2 कॉस आई गेट हियर, फॉर एग्जांपल यू कैन से हियर, चलो ठीक है साइन, और स्टार्टिंग में आई डोंट टेक दिस वन, मैं ये वाला पार्ट नहीं ले रहा हूं, आई टेक ओनली दीज टू टर्म्स फॉर जस्ट एक्सप्लेनिंग, लेट दिस बी योर फर्स्ट क्वेश्चन, एफ एक्स इज दिस, एफ ऑफ माइनस एक्स इज दिस। अब माइनस एक्स का क्यूब 100% विल बी माइनस ऑफ एक्स क्यूब ऑनली, व्हाट इज साइन माइनस साइन, इज माइनस साइन थीटा, तो माइनस कम्स आउटसाइड, तो दिस विल बी माइनस 3 साइन एक्स। प्रॉपर्टी, व्हाट इज द प्रॉपर्टी, योर प्रॉपर्टी इज साइन माइनस थीटा इज माइनस साइन थीटा, एंड इन प्रीवियस वन व्हाट वी डिड, यहां पे क्या यूज किया आपने, कॉस माइनस थीटा वॉज कॉस थीटा, सो दीज आर ऑल ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यूज, ट्रिग्नोमेट्रिक प्रॉपर्टीज। आउट ऑफ दिस इज इट माइनस साइन एज कॉमन, माइनस साइन कॉमन ले रहा हूं, बचा क्या ब्रैकेट में, एक्स क्यूब आएगा प्लस क्या आएगा 3 साइन एक्स आएगा, माइनस साइन बाहर ही है ना हमारा। अब एक्स क्यूब प्लस जो ब्रैकेट में लिखा हूं, इज इट योर क्वेश्चन ओनली, तो ये हमारा आ गया बेटा यहां पर एफ एक्स, तो एफ ऑफ माइनस एक्स इक्वल टू क्या मिला आपको, माइनस एफ एक्स। सो इफ सच अ कंडीशन इज देयर, वी से दैट द फंक्शन इज एन ऑड फंक्शन, ठीक है। तो इवन ऑड का प्रॉपर्टी समझ में आ गया ना, इवन व्हेन वी सेड इज इवन फंक्शन, व्हेन एफ ऑफ माइनस एक्स इक्वल टू एफ एक्स इवन बन जाएगा, when we say it is an odd function, when f of minus x equals to minus f of x, तो आपको ये odd function मिलेगा, ठीक है। अब इसके base थोड़ा सा, we can solve some problems on even and odd function, ठीक है, ठीक है। We take one question, question number 9 तक we are done, now question number 10th, f x is given log of 1 plus x upon 1 minus x, it is true that f of 2x upon 1 plus x square is 2 into fx, ये first question, then 11th one,
11th is, again fx is log of x upon x minus 1. It is true that f of a plus 1 plus f of a is log of a plus 1 upon a minus 1. Then 12th one, fx is given x plus 5 upon 3x minus 4, t is given 5 plus 4x, 3x minus 1. It is again show that f of t equals to x. Then 13, if y equals to fx equals to 2x minus 3, 3x minus 2, prove that x equals to f of y. Okay. Then still two more will be taken. So that is how we can see here, 2 or maximum 3. We can see some functions part will be getting over there. The answer. Again, concentrate now. Now, it is question number 10. If I tell you log, na log, to thoda log ka properties wagera bhi shayad aapko use hoega. Theek hai, fir se dhyan do. Aap question dekho, dhyan se. 10th one, it is fx. Kya diya aapko fx? Log of 1 plus x diya hai. Upon it is 1 minus x. Pehle question properly likho. Hamesha functions mein important part is pehla apna question fx likho. After fx na, ab see what you have to prove. Prove that. This one. So, jo prove that pucha, uska LHS part is what? I need this f of 2x upon 1 plus x. Ye pucha gaya hai. Diye dekho LHS dhyan se. This one. So, simple, koi zyada tension nahi. But x was x over here. Abhi x cap ye pura term hai na, wo sirf x cap pe likh do. So, log of it will be 1 plus x cap aega 2x upon 1 plus x square. Wapas 2x upon 1 plus x square. Ye ho gaya hamara replacement of this one. Theek hai. अब सिंप्लीफाई करो थोड़ा. लॉग ऑफ क्रॉस मल्टीप्लाई करो. क्रॉस मल्टीप्लाई किए तो क्या बनेगा यहां पर? दिस विल बी 1 प्लस एक्स स्क्वायर प्लस 2 एक्स अपॉन 1 प्लस एक्स स्क्वायर. सेम यहां पर भी मल्टीप्लाई दिस. 1 प्लस एक्स स्क्वायर आएगा माइनस 2 एक्स अपॉन 1 प्लस एक्स स्क्वायर. नाउ इज इट डिनोमिनेटर गेटिंग कैंसिल्ड? ठीक है, क्या मिला भी आपको? लॉग ऑफ इज इट 1 प्लस एक्स स्क्वायर प्लस 2 एक्स अपॉन 1 प्लस एक्स स्क्वायर माइनस 2x. बताइए आपको आ गया. ठीक है, आफ्टर दिस इसके बाद कंसंट्रेट करना जरा थोड़ा. नाउ इज इट 1 प्लस एक्स का स्क्वायर एंड इज इट 1 माइनस एक्स का स्क्वायर? थोड़ा चेक कर लो. ठीक है, इफ इट इज 1 प्लस एक्स का स्क्वायर इज इट द सेम 1 स्क्वायर ए प्लस बी का स्क्वायर हो जाएगा ना? ए स्क्वायर प्लस 2ab प्लस बी स्क्वायर. सो यू आर गेटिंग ऊपर वाला न्यूमेटर पार्ट. अगेन सी दिस, इज इट ए माइनस बी का स्क्वायर? तो आपको मिलेगा ए स्क्वायर माइनस 2ab प्लस बी स्क्वायर. दो चीज हो गया. नाउ विल बी सिंप्लीफाइंग दिस. सो हाउ वी सिंप्लीफाई? ऑब्वियसली ये बेटा ये वाला पार्ट, ये LHS, ठीक है, ये तो अपना LHS है. सो LHS इज वॉट? 2x अपॉन 1 प्लस एक्स स्क्वायर. अपना LHS बन गया. अब RHS में सिर्फ दो स्टेप बाकी है. सो दिस विल बी फर्दर लॉग ऑफ शैल आई सी 1 प्लस एक्स अपॉन 1 माइनस एक्स का ब्रैकेट स्क्वायर हो गया. दोनों भी स्क्वायर में है ना, तो दोनों स्क्वायर में रहेगा. बोथ आर स्क्वायर, तो ब्रैकेट करके स्क्वायर लिख दिया. प्रॉपर्टीज ऑफ लॉग, आई स्टडी ना एक्सपोनेंशियल प्रॉपर्टी. तो 2 इधर आ जाएगा नीचे. 2 लॉग क्या हो गया? 1 प्लस एक्स अपॉन वॉट? 1 माइनस एक्स. 2 अपनी जगह पर है, बट इज इट योर एफ एक्स? क्वेश्चन है कि नहीं है? सो दिस विल बी 2 इंटू वॉट? एफ एक्स. एंड दैट इज योर रिक्वायर्ड प्रूफ. क्या पूछा है? क्या पूछा है? प्रूव दैट एफ ऑफ 2x अपॉन 1 प्लस एक्स स्क्वायर इक्वल्स टू वॉट? 2 इंटू एफ एक्स. और ये अपना आ गया 2 इंटू एफ एक्स. दैट इज हाउ यू डू इट. ठीक है, थोड़ा इजी ही था. दिस वॉज क्वेश्चन नंबर 10th. अब सेम वे क्वेश्चन नंबर 11th स्टार्ट करते हैं. क्वेश्चन नंबर 11th में यह क्वेश्चन इज एफ एक्स इक्वल्स टू क्या दिया है? लॉग ऑफ एक्स अपॉन एक्स माइनस 1. ठीक है, तो मैं फिर से क्वेश्चन लिखता हूं. एफ एक्स इज लॉग ऑफ एक्स अपॉन एक्स माइनस 1. हाँ,
What I said again, question है, question पहले लिख दो. अब ध्यान से देखो क्या करना है, f of a plus 1 करना है और f of a करना है. एक एक चीज देखता हूं. तो पहले चलो पहले इजी करता हूं, f of a. a तो सिंपल था, log of a upon a minus 1 आ जाएगा, खत्म. सेकेंड चेक करो क्या है, f of क्या बोला आपको, a plus 1 बोला है. तो ये बन जाएगा log of a के यहां पे आएगा a plus 1, a के यहां पे आएगा a plus 1 और यहां पर minus 1. तो इज इट log of a plus 1 है, 1 minus 1 कट हो गया ना, तो आपको सिर्फ यहां पर a मिलेगा. So let this be 1, you can say, let this be 2. दो चीज आपको मिल गया, ठीक है. अब फिर से कंसंट्रेट करना क्वेश्चन में. LHS लेफ्ट हैंड साइड, व्हाट इज लेफ्ट हैंड साइड गिवन टू यू, लेफ्ट हैंड साइड क्या दिया है, प्रूव दैट. क्या प्रूव करना है, f ऑफ a प्लस 1 प्लस f ऑफ a. तो आई राइट से LHS या लेफ्ट हैंड साइड LHS लिखो, डायरेक्ट चलेगा. लेफ्ट हैंड साइड क्या दिया, लेफ्ट हैंड साइड f ऑफ a प्लस 1 प्लस f ऑफ a. f ऑफ a प्लस 1 ये रिप्लेस कर रहा हूं, सो दिस इज log ऑफ a प्लस 1 अपॉन a हो गया. f ऑफ a इज log ऑफ a अपॉन a माइनस 1, ठीक है. आफ्टर दिस एक प्रॉपर्टी बेटा, एडिशन मल्टीप्लिकेशन, log ऑफ a प्लस log ऑफ b, इट इज ऑलवेज log ऑफ a b, है ना. log a प्लस log b क्या आएगा, log ऑफ a b होता है. तो दिस इज ये पूरा a पकड़ लो एंड दिस इज b. व्हाट इज log a प्लस log b, log ऑफ a इंटू बी, मतलब a प्लस 1 अपॉन a इंटू a अपॉन a माइनस 1, ठीक है. अब डायरेक्टली बेटा दिस a a गेट्स कैंसिल, व्हाट वी गेट देन, क्या मिलेगा आपको आंसर, इज इट log ऑफ क्या मिला, a प्लस 1 मिला अपॉन व्हाट, a माइनस, बट इज इट द रिक्वायर्ड आंसर, इज इट योर RHS. क्या पूछा है क्वेश्चन में, प्रूव दैट f ऑफ a प्लस 1 प्लस f ऑफ a इक्वल्स टू, क्या पूछा है, log ऑफ a प्लस 1 अपॉन a माइनस. तो देखो ये आपको फिर ऐसे करना, ठीक है. थोड़ा प्रॉपर्टीज ऑफ log ऑफ भी यूज होएगा, log a प्लस log b, वी आर डन log a b, बाकी सिंप्लीफिकेशन डायरेक्टली कैंसिल हो गया एंड दैट इज योर रिक्वायर्ड आंसर, ठीक है. अभी क्वेश्चन नंबर 12, 12 और 13 अगेन दे आर सिमिलर क्वेश्चन, एक जैसी है. आई ड्रॉप दिस नाउ, नाउ इट इज क्वेश्चन नंबर 12. क्वेश्चन नंबर 12 इज fx, क्या दिया fx आपको, x प्लस 5 है अपॉन 3x माइनस 4 है. व्हाट इज t गिवन, 5 प्लस 4x अपॉन 3x माइनस 1 है, ठीक है बेटा. fx इज गिवन, t भी आपको दिया है, t भी दिया है, दो चीज है आपको, टू थिंग्स आर गिवन टू यू. अब प्रूव दैट, शो दैट, क्या करना है, f ऑफ t इक्वल टू, आराम से. तो when I will start with this solution, जब हम लोग सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं, हमेशा जैसे पहले fx लिखो. क्वेश्चन, what is fx, x plus 5, 3x minus 4, ये अपना पहला काम, सबसे फर्स्ट काम. क्वेश्चन में पूछा है f ऑफ t, तो यहां पे मेरा t आ रहा है, तो ऑब्वियसली ये बन गया t plus 5, ये बन गया 3t minus 5, तो t रिप्लेस हो गया, ठीक है. अब क्वेश्चन में चेक करो, इज इट टी ऑल्सो गिवन टू यू, तो ये t को रिप्लेस करो वापस, व्हाट इज t, 5 प्लस 4x है अपॉन 3x माइनस 1 प्लस 5, तो t के यहां पे काम हो गया. अगेन 3 इंटू, व्हाट इज t, 5 प्लस 4x अपॉन 3x माइनस 1, इज इट माइनस 1 अपनी जगह पर, यहां पर आ गया, ठीक है. अब दिस यू नीड टू सिंप्लीफाई, तो f ऑफ t इक्वल, ध्यान से जरा, टेकिंग LCM गेट दिस टू दैट पार्ट, तो मतलब 5 प्लस 4x मल्टीप्लाई हो जाएगा वहां पर. If I multiply this, तो क्या बनेगा, 15x आएगा, 15x and minus 5 divided by 3x minus 1. दिस इज न्यूमरेटर. अब आ जाओ डिनोमिनेटर पे, डिनोमिनेटर पहले मल्टीप्लाई करो 3, तो 3 5 हो गया 15 प्लस 12x, 3 से मल्टीप्लाई किया आपने. अब यहां पे जाएगा ना, टेक एलसीएम वापस, ये उधर जाएगा, तो क्या मिलेगा आपको, माइनस 3x प्लस 1 डिवाइडेड बाई, देखो स्टेप थोड़ा ध्यान से देखना, ऊपर में न्यूमेटर में सिर्फ आपको यहां पे मल्टीप्लाई हो गया वो, और यहां पर बेटा दिए पहले मल्टीप्लिकेशन हो गया न्यूमेटर को, और साथ ही मैंने एलसीएम भी ले लिया, ठीक है. तो 3x माइनस 1 गेटिंग कैंसिल, ये दोनों कट हो गया. अब बचा क्या ऊपर, ऊपर में देखो ये 5 माइनस 5 भी कट हो गया, यहां पर भी चेक करना, ये दिस इज 15 प्लस 12x है ना, व्हाट आई गेट इज 3 इंटू 5 प्लस 4x है ना, ठीक है. सो फाइनली 15, then we get this one plus, ठीक है 15, we get minus 3x plus 1, ठीक है, is it, हाँ.
So what we get is, again if I tell you here, x plus 5, 3x minus 4, 5 plus 4x upon 3x minus 1. ठीक है ना? Then we got t plus 5, 3t minus, yes. One mistake बेटा. See here. What we have done is, 3x minus 4 है ना? 3t minus 4 होना चाहिए, ये ना ये. So this will be replaced. This will be 4 now. ये 4 करोगे यहाँ पर. So if this is 4, तो यहाँ पर आपको ये 4 हो जाए. ये 4. अब ये 4 है. If I need to multiply this, so this is what? This will be minus 12x. यहाँ पर आएगा आपको minus 12x and it will be plus 4. This will be 4 over here. Plus 4. ठीक है? ध्यान से. That means what? 5 minus 5 gets cancelled. 12x minus 12x भी cancel हो गया. अब बचा क्या? 4x and 15x. Is it 19x? 15 and 4. Is it 19? Is it getting cancelled? क्या मिला आंसर आपको? X. That is what is proved. क्या बोला? Show that बोला ना आपको? Show that f of t equals to x. And that is how we get your answer. ठीक है? अब same way 13. 13 or 12. They are same. But थोड़ा सा check करना. वहाँ पे changes क्या दिया? Again, I am rubbing this now. So, now it is question number 13. What is the question given? Y equal to fx equal to what? 2x minus 3 upon 3x minus 2. ठीक है? Now, since it is given, बेटा prove that वापस देखो. What is said? Prove that x equal to f of y बोला गया. So, I need f of y first. So, once I start with this solution, फिर से fx लिखता हूं. Y and fx are same given. fx is what? 2x minus 3. 3x minus 2. Your first step. I need f of y. If you see question, it is asked f of y. So f of y matlab ho jayega 2y minus 3 upon 3y minus 2. ठीक है? फिर से question देखो ना. Previous question ना 12th में, it was t. T दिया था आपको t. अभी आपने check करो यहां पर ना, x, fx and t were different. But यहां पे देखो, y and fx are same दिया है. तो जो fx है वही हमारा y है. तो y को put up करो same. तो y के यहां पे it will be 2x minus 3 upon 3x minus 2. Minus 3 है यहां पर. 3 into वापस. y के यहां पे 2x minus 3 और यहां पे 3x minus 2 है. और बेटा यहां पर अपना minus 2 है. देखो ये simplification. अब ये this you need to solve. और solve करने के बाद you'll be getting x only. Question नहीं बोला, prove that बोला. तो सॉल्व करना जैसे भी आपने सॉल्व किया था सेम इसके आगे f of y equals सेम बेटा सेम मतलब पहले 2 मल्टीप्लाई तो क्या हो गया 4x minus 6 4x minus 6 आगे बढ़ो is it minus 9x plus 6 upon 3x minus ये हो गया बेटा न्यूमेरेटर पार्ट फर्स्ट डिनोमिनेटर वापस ये मल्टीप्लाई कितना हुआ 6x minus 9 हो गया Again multiply this. Minus 6x plus 4 divided by 3x minus 2. Simple. Jaisa abhi aapne kiya na 12th mein, wahi cheez yahan par. Pehle 2 multiply kiya unhone. So it is 4x minus 6. Ye chala gaya yahan par. Minus 9x plus 6 ho gaya. Upon this. Same thing 6x minus 9. Theek hai. So this means ye apna fir se cut ho gaya. Theek hai. What I get? Minus 6 plus 6 bhi cut ho gaya. यहां पर बेटा 6x minus 6x भी कट हो गया न्यूमरेटर व्हाट आई गेट 4x minus 9x दैट इज minus 5x नीचे इज इट minus 9 plus 4 इज इट minus 5 ये कट हुआ ना दोनों minus 5 minus 5 गेट्स आंसर इज व्हाट x बेटा दिस इज हाउ वी आर सॉल्विंग तो दैट इज f of y equals to x या x equal to f of y एक ही चीज हो गई ठीक है अब एक लास्ट दो क्वेश्चंस लेंगे हम लोग ठीक है ताकि 15 क्वेश्चंस विल बी गेटिंग ओवर जो लास्ट टू क्वेश्चंस हैं, दे आर अगेन सेम ओनली पर थोड़ा सा वर्डिंग्स वगैरह जरा अलग रहेगा ठीक है सो नाउ सी नाउ क्वेश्चन नंबर 14 एफएक्स इज 3x प्लस 4 अपॉन 5x माइनस 7 जी ऑफ एक्स इज 7x प्लस 4 अपॉन 5x माइनस 3 Question is, find FOG, GOF. ये पूछा है. ठीक है? अब इसमें ना, चलो ठीक है, I'll be giving you 4. Question में, FOG, GOF, FOF,
जीव, ठीक है, एक ही क्वेश्चन में विल बी डूइंग ऑल द फोर थिंग्स. सो हाउ वी डू, व्हाट इज दिस एक्चुअली, एफओजी क्या है, जीओएफ क्या है, ठीक है. नाउ सी हियर, इफ आई टेल यू एफओजी, इंपॉर्टेंट फर्स्ट इज एफओजी. एफओजी इज एफ ऑफ जी एक्स, याद है, मेक इट अ पॉइंट. व्हाट आई सेड, एफ ऑफ जी मतलब क्या है, व्हाट इज एफ ऑफ जी, एफ ऑफ जी एक्स. अब एफ ऑफ जी एक्स बेटा एफ इज आउटसाइड, एफ बाहर है ना, तो पहले मैं एफ एक्स लिखता हूं. सो व्हाट इज एफ एक्स नाउ, एफ एक्स क्वेश्चन क्या दिया है आपको, 3x प्लस 4 है अपॉन क्या है 5x माइनस है, ये एफ एक्स है. अब इसके बाद आई नीड एफ ऑफ जी एक्स, ये आपको फाइंड आउट करना है. एफ ओ जी का मतलब ये हुआ, अब जी एक्स इज इट, एक्स विल बी रिप्लेस बाय जी एक्स नाउ, तो यहां पर बनेगा 3gx प्लस 4 आएगा, इधर आएगा 5gx माइनस 7, ठीक है. अब फिर से देखो बेटा क्वेश्चन नंबर जो भी आपने इससे पहले किया ना 12, 13 सेम आ गया. gx इज इट gx गिवन टू यू, दिया वहां पर, व्हाट इज gx टेल मी, क्या दिया gx आपको, 7x प्लस 4 अपॉन व्हाट 5x माइनस 3, ये प्लस 4 अपनी जगह पर है, अगेन 5 इंटू व्हाट इज gx, 7x प्लस 4 अपॉन 5x माइनस 3 एंड इट इज माइनस 7. अभी रेगुलर जैसे आप सॉल्व कर रहे हो ना, सेम वे डू टू रिपीट दिस. अब आफ्टर दिस इज इट 3 7s आर 21x हो गया प्लस 12 हो गया, 21x प्लस 12 अगेन रिपीट प्लस दिस विल बी 20x माइनस 12 डिवाइडेड बाय 5x माइनस 3. So this I got, this LCM wala step along with this multiplication. Same cheez yahan par. Kya aega? 35x plus 20 minus 35x plus 21 upon it is 5x minus 3. So 5x minus 3 beta gets cancelled. Theek hai? Ab ye cancel ho gaya. Bachega kya? Again see this, 12, 12 gets cancelled. Here also 35, 35 gets cancelled. 21x, 20x, is it 41x? 20 and 21, is it 41? Getting cancelled, the answer is. ठीक है, so ये क्या हो गया? What we solved now? It is FOG, F of GX. अब same आप question check करो, मैं थोड़ा just roughly बताता हूँ. The GOF. अब GOF means G of FX. What I said? GOF का मतलब क्या हुआ? G of FX. अब G of FX, तो G बाहर है ना? यहां पे क्या था, एफ ओ जी में एफ बाहर था, तो व्हाट आई रोट एफ एक्स फर्स्ट. अब जो टर्म बेटा जो टर्म बाहर रहेगा ना, दैट विल बी राइटिंग फर्स्ट, तो पहले मैं जी एक्स लिखता हूं. व्हाट इज जी एक्स नाउ, जी एक्स इज 7x प्लस 4 5x माइनस 3, ये हो गया जी एक्स. अब आई वॉन्ट दिस, आई वॉन्ट जी ऑफ एफ एक्स, तो ये बनेगा 7fx प्लस 4, ये आएगा 5fx माइनस 3, ये ठीक है. अब आप ध्यान से बेटा, इज इट एफ एक्स ऑलरेडी गिवन टू यू, ये एफ एक्स दिया ना आपको, तो पुट डाउन एफ एक्स अगेन, एफ एक्स यहां पे पुट अप करो, और जैसे आपने सॉल्व किया ना, तो सेम वे यू टू सॉल्व इट अगेन, ठीक है. अब सेम वैसे ही आपको, इफ आई टेल यू हियर आफ्टर दिस व्हाट इज आस्क्ड, एफ ओ एफ पूछा गया है. क्या पूछा है, एफ ओ एफ. अब एफ ओ एफ शैल आई सी, इज इट एफ ऑफ एफ एक्स, एफ ओ एफ इज वॉट, एफ ऑफ एफ एक्स, तो एफ ऑफ एफ एक्स बाहर एफ है ना, सो विल बी राइटिंग एफ एक्स फर्स्ट. व्हाट इज एफ एक्स, 3x प्लस 4 अपॉन 5x माइनस 7. ऑब्वियसली एफ ऑफ एफ एक्स मीन्स एक्स विल रिप्लेस बाय एफ एक्स, तो यहां पर बनेगा 3fx प्लस 4, यहां पे आएगा 5fx माइनस 7 एंड सेम इट विल बी रिपीटेड बेटा. व्हाट इज एफ एक्स, ये है ना, फिर से इसे पुट अप करो, फिर से सेम स्टेप्स आएगा, फिर से आपको आंसर आ जाएगा, ठीक है. एंड लास्ट व्हाट इज आस्क, फाइंड क्या बोला आपको, जीओजी, जीओजी, ठीक है. तो जीओजी इफ आई टेल यू हियर, आई विल बी रबिंग दिस, ये थोड़ा रब कर देता हूं, और जीओजी फिर से आपको बताता हूं खाली स्टेप्स क्या करना है. तो जीओजी अगेन, जीओजी ऑब्वियसली दिस इज जी ऑफ जी एक्स. अब जी ऑफ बाहर जी है ना, तो पहले फिर से जी एक्स लिखता हूं. What is GX? 7X plus 4, 5X minus 3. ये हो गया GX. अब G of GX, 7GX
प्लस 4 फाइव जी एक्स माइनस 3। बट जी एक्स है ना फिर से, अगेन यू टू रिप्लेस एंड सॉल्व दैट। ठीक है, तो जैसे आपने एफ ओ जी किया ना सिंप्लीफिकेशन, वैसे ही आपने जीओ एफ करना है, वैसे ही आपने एफ ओ एफ करना है, वैसे ही आपने जीओ जी करना है। ठीक है, सो दिस वॉज यू कैन से सम ऑफ द बेसिक पार्ट ऑफ फंक्शंस। ठीक है, थोड़ा प्रॉब्लम्स भी हम लोगों ने कवर किया, नियरली 15 क्वेश्चंस वी आर डन। ठीक है, जस्ट चेक इट आउट, थोड़ा इसके बेस प्रैक्टिस करना है, यू विल बी गेटिंग ऑल द टर्म्स क्लियर। थैंक यू।